यूफोर्बिया हिर्ता दूधी एक औषधीय पौधा है जो अस्थमा, खांसी और पाचन संबंधी समस्याओं के इलाज में उपयोग किया जाता है। इसका दूधिया रस त्वचा रोगों में लाभकारी होता है, लेकिन यह जलन भी पैदा कर सकता है। पारंपरिक चिकित्सा में इसका काढ़ा दस्त, पेचिश और पेट दर्द में उपयोगी माना जाता है। इसमें एंटीबैक्टीरियल और एंटी फंगल गुण होते हैं जो घाव भरने और संक्रमण रोकने में मदद करते हैं। कुछ शोधों के अनुसार यह रक्त शुद्ध करने और ब्लड शुगर नियंत्रित करने में भी सहायक हो सकता है। हालांकि इसके उपयोग से पहले आयुर्वेद विशेषज्ञ की सलाह लेना जरूरी है।